तो, तो अमृतसर का पूरा रावी दरिया के पास का इलाका है इससे आगे गुरदासपुर का इलाका है ये एक दो नहीं लगभग कहा जाता है सैकड़े गांव लगभग पानी की मार में और लगभग मुझे लगता है ये आ, अभी हम लोग दरिया से पच्च, बीस पच्चीस किलोमीटर यहाँ हरदो रवाल गाँव है मेरे पीछे देखिए अभी यहाँ पानी बाढ़ का बहुत तेजी से बढ़ रहा है और रेस्क्यू टी में भी पहुंची हुई है और मुझे लग पूरी तरह सरकार मुतहत हो जो हमने देखा जो पुलवामा में हुआ उसके बाद ये कहा गया कि हम दरियाओं का पानी पाकिस्तान में नहीं जाने देंगे या अब खून भी बह गया और पानी भी बह रहा पूरी तरह क्या इसकी जांच होनी चाहिए कि क्या दरियाओं के बांधों के ऊपर जो पानी रिलीफ करना था उसे ज़बरदस्ती रोका गया ये भी पता था छः महीने पहले कि इस बार मानसून ज़्यादा बरसेगा और हिमाचल में या जम्मू कश्मीर में बारिश ज़्यादा होगी तो इस ये केंद्र सभी राज्यों का कोऑर्डिनेशन क्यों नहीं करवाया गया ये पाकिस्तान से राजनीति करते करते अपना जो राज्य हैं खास करके पंजाब उसको पूरी तरह उजाड़ दिया गया ਇਸ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਇਸ ਕੀ ਵੀ ਜਾਂਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਓ ਜੋ ਜਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਕਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪਾਣੀ ਪਿੱਛੋਂ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਕਮਰੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਓ i <laughs>